आइए दोस्तों आपको दिखाते हैं वन प्लस CE3 लाइट की FRP कैसे करता है। एंड्रॉयड 15 वर्जन है ये। इसमें कोई भी ट्रिक आपकी काम नहीं करेगी। वाईफाई में भी देख सकते हैं, आपको क्विक शेयर का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये देखिए, शेयर का ऑप्शन कर रहे हैं, क्विक शेयर का ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ से बैक करेंगे। वाईफाई कनेक्टेड रखना है आपको। देखिए, आप देख सकते हैं मेल आईडी का पासवर्ड का FRP लॉक लगा हुआ है। यहाँ से बैक करेंगे। इमरजेंसी कॉल पे टाइप करेंगे *#899#। मैनुअल टेस्ट पे जाएंगे। यहाँ पे कैमरा टेस्ट का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, ये ट्रिक इसमें वर्क नहीं करती है। WCN के ऑप्शन पे वाईफाई टेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे जाएंगे। 3 डॉट पर क्लिक करेंगे। वाईफाई मोर सेटिंग पे जाएंगे। क्लाउड सिंक फॉर मोबाइल वाईफाई डाटा, इसको ऑन करेंगे, अलाउ करेंगे। ईमेल और फ़ोन का ऑप्शन है, ईमेल पे जाएंगे। फॉरगेट पासवर्ड करेंगे, फॉरगेट अकाउंट आईडी। इसमें आपको एक बार में डायरेक्ट यहाँ पे लिंक नहीं मिलेगा, 5 से 6 बार आपको ट्राई करना पड़ेगा। बैक आ जाएंगे। इस बार फ़ोन में ट्राई करेंगे, फ़ोन में टाइप करके फॉरगेट पासवर्ड, फॉरगेट अकाउंट आईडी। देखिए एक ही बार में मेरा लिंक आ चुका है ये। इस बार इस पर टाइप करेंगे, स्टार्ट पर टाइप करेंगे, प्राइवेसी नोट्स पे टाइप करेंगे। इस पर आपको कोई भी एक लिंक ढूंढना है जिससे कि हम क्रोम पे जा सके ना। ऐसा कोई भी एक हमें एक लिंक देखना है, स्क्रॉल करते जाना है, आपको मिल जाएगा। ये देखिए मिल चुका है एक लिंक, इस पर टाइप करेंगे। ये इसके सर्च बार पर टाइप करेंगे और कुछ भी टाइप कर देंगे आप। कुछ भी एक वर्ड टाइप करेंगे, होल्ड टाइप करके सेलेक्ट ऑल करेंगे, 3 डॉट पे क्लिक करेंगे, क्विक नोट पे जाएंगे, इसको फुल स्क्रीन पे कर देंगे, फिर से बैक करेंगे, इसे क्लोज कर देंगे। कुछ बार आपको ट्राई करना पड़ेगा। सेलेक्ट ऑल, क्विक नोट पे जाएंगे। देखिए नहीं जा रहा है अभी ये। सेलेक्ट ऑल पे टाइप करेंगे, 3 डॉट पे क्विक नोट, सीजर का ऑप्शन दबाएंगे। देखिए वर्क नहीं कर रहा है। फुल स्क्रीन पे जाएंगे, सीजर का ऑप्शन चला जाएगा। यहाँ से कोई भी एक फ़ोटो ऐड करेंगे, फ़ोटोज़। यहाँ आपको कोई फ़ोटो सिलेक्शन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। टेक फ़ोटोज़, कुछ भी एक फ़ोटो क्लिक करेंगे, बैक जाएंगे। फिर से कैमरा सेक्शन पे जाएंगे, फ़ोटोज़ पे जाएंगे, एल्बम पे जाएंगे, बैक करेंगे। वंस अगेन फिर से करेंगे क्विक नोट, सीजर का ऑप्शन। इसमें आपको ओपन विथ गूगल फ़ोटोज़ पे जाना है। देखिए किसी तरीके अभी नहीं जा रहा है ये। ट्राई करेंगे। ये देखिए आपको ऑप्शन मिल गया, ओपन विथ गूगल फ़ोटोज़ में जाएंगे।
ये देखिए आपको लेंस का ऑप्शन दिख रहा है, लेंस पे क्लिक करेंगे, ऊपर ड्रैग कराएंगे, किसी भी एक फ़ोटो में होल्ड टच करेंगे और इस जगह विज़िट का ऑप्शन है, इस पर विज़िट कर जाएंगे। देखिए आपका क्रोम आपका खुल चुका है अभी, लेकिन आपका पूरा क्रोम नहीं खुला है। ऊपर देखिए आपका पूरी तरीके से ब्राउज़र आपका नहीं खुला है। 3 डॉट पे क्लिक करेंगे, 2 बार डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। ये कोई भी एक लिंक आपको दिखेगा, डाउनलोड पेज अगेन का ऑप्शन पे एक इस लिंक पे क्लिक करेंगे। अब देखिए आपका पूरी तरीके से क्रोम ब्राउज़र खुल चुका है। ठीक है, ऊपर टाइप करेंगे, आप कोई भी एक साइट चुन सकते हैं। मैं तो VN रोम का यूज़ करता हूँ मैक्सिमम। इस पे जाएंगे, यहाँ से आप डायरेक्ट सेटिंग ओपन कर लेंगे, यहाँ से बैक करेंगे, इसकी सेटिंग्स ओपन कर लेंगे। देखिए सेटिंग आपकी खुल चुकी है। एंड्रॉयड 15 पे डिवाइस है ये, देख सकते हैं एंड्रॉयड वर्जन 15। बैक करेंगे, होम स्क्रीन एंड लेआउट पे जाएंगे आप, होम स्क्रीन लेआउट पे क्लिक करेंगे और देखिए फ़ोन आपका यहाँ से खुल चुका है। इसके बाद पूरी तरीके से इसके FRP बाईपास करने के लिए क्लोन फ़ोन पे जाएंगे, दिस इज़ द न्यू डिवाइस, अलाउ अलाउ, सभी को अलाउ कर देंगे। ओप्पो Realme OnePlus पे क्लिक करेंगे। अब आपको एक दूसरा फ़ोन लेना है, दूसरा कोई भी आपके पास OnePlus या फिर Realme का फ़ोन एक होना चाहिए, जिस पे आप क्लोन फ़ोन का यूज़ करेंगे। अलाउ कर देंगे, OnePlus ओप्पो Realme सेलेक्ट करेंगे और इस QR कोड को आपको स्कैन करना है। सॉरी, मैंने इस पे ओल्ड पे क्लिक करना है। अभी QR को आपको स्कैन करना है। सभी को डिसेलेक्ट कर देंगे आप। कोई भी एक ऐप आपको भेजनी है, कोई भी एक छोटी सी भी ऐप आप भेज सकते हैं। स्टार्ट माइग्रेशन कर देंगे, स्टार्ट माइग्रेशन, वेरिफिकेशन दे देंगे एक बार इसको। ये देखिए एप्लीकेशन ट्रांसफ़र होने लगी है, इधर से ट्रांसफ़र कंप्लीट हो चुका है, डन कर देंगे। इधर देखिए ऐप अभी आ रही है, रिज्यूम पे क्लिक करेंगे, ऐप ट्रांसफ़र हो चुका है, माइग्रेशन कंप्लीट हो गया है। इस फ़ोन को आप साइड कर देंगे, स्किप का ऑप्शन पे जाएंगे, कोई भी पासवर्ड चाहे तो आप ऐड कर सकते हैं, कोई भी एक पासवर्ड आप चाहे जो भी चाहे ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें कोई भी पासवर्ड लगा देता हूँ। ठीक है, स्किप कर देते हैं, एग्री, डन, लेट्स गो। देखिए आपका फ़ोन पूरी तरीके से खुल चुका है। ठीक है, ओके, सारे आपके FRP लॉक्स हट चुके हैं। ओके।